व्यूवर्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही लाजवाब कहवा लेके आई हूँ। ये है कश्मीरी कहवा, बहुत ही उम्दा बनने वाला है। तो चलें बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने एक खूबसूरत सा पैन रख लिया हुआ है। अब इसमें हम 2 गिलास के करीब पानी ऐड करेंगे और बॉयल आने तक इंतज़ार करेंगे और इसको कवर कर देंगे। ठीक है व्यूवर्स, आप देख सकते हैं कि पानी हमारा बॉयल होना शुरू हो चुका है। अब हम इसमें जो ख़ास चीज़ कश्मीरी चाय बनाने के लिए इस्तेमाल करेंगे वो सबसे पहले आप देख लें, वो है इलायची। ठीक है व्यूवर्स, इलायची ऐड करेंगे, 3 दाने इलायची के ये ऐड करेंगे। ये बहुत ही मुफीद है, हाजमे को ठीक करती है, मुंह की बदबू दूर करती है, कुव्वते मदाफ़त बढ़ाती है। तो इसके साथ हम जो एक ख़ास इंग्रेडिएंट है जिसको हम भूल चुके हैं, हमारी नानी दादियों के ज़माने से चला आ रहा है, वो है ये दालचीनी। तो व्यूवर्स, हमें दालचीनी को हरगिज़ नहीं भूलना चाहिए, इसको अपने खानों में लाजमी इस्तेमाल करना चाहिए। ठीक है व्यूवर्स, क्योंकि ये हमारी शुगर, हाई ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल सब नॉर्मल करता है। व्यूवर्स, इसके साथ साथ अगर हमारी शरियानों में चिकनाई जमी है तो इस चिकनाई को दालचीनी जो है रिलीफ़ करता है, उसको ख़त्म कर देता है, उसको जमी हुई चिकनाई को जड़ से ख़त्म करता है। तो हमने ये दालचीनी ऐड की है 1 टुकड़ा। इसके साथ 1 टीस्पून ग्रीन टी का ये ऐड करते जाते हैं। कश्मीरी चाय बन रही है, आप देख सकते हैं। व्यूवर्स, अक्सर लोग कश्मीरी चाय बनाते हुए एक गलती ये करते हैं कि वो यहाँ पे चीनी ऐड करते हैं। हमें यहाँ पे चीनी हरगिज़ ऐड नहीं करनी, शुगर नहीं ये वाली ऐड करनी, ब्राउन शुगर ऐड करनी है, जिसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा है और सर्दियों के लिए ये बहुत ही मुफीद होती है। तो हम यहाँ पे ऐड करेंगे देसी शक्कर, जिसको हम भूलते जा रहे हैं। जिन चीज़ों को हमें वो चीज़ें नहीं भूलनी चाहिए। ये हम देसी शक्कर ऐड करेंगे 2 चम्मच के करीब। जी हाँ व्यूवर्स, 2 चम्मच के करीब देसी शक्कर ऐड की है और इसको हम कवर करके हल्की आंच पे, बिल्कुल आंच हमने बिल्कुल स्लो कर देनी है। तो हल्की आंच पे हमने इसको पकाना है। आपने देखा होगा कश्मीरी लोग ये जो कहवा पीते हैं इतनी शदीद सर्दी में और कितने चाको चबंद नज़र आते हैं। इसके साथ साथ उनको सर्दी का एहसास भी कम होता है। तो इसकी मेन वजह ये है कि उनकी ये कश्मीरी कहवा, जिसको हम नॉर्मल सा लेते हैं, लेकिन ये एक बहुत ही मुफीद ड्रिंक है। आप इसको लाजमी बनाएं। ये नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गले ख़राब के लिए भी बहुत ही मुफीद है। व्यूवर्स, अगर आपके पास केसर है तो आप इसमें केसर के चंद धागे भी ऐड कर सकते हैं। ये देखें, माशाल्लाह माशाल्लाह हमारा कहवा तैयार हो चुका है। व्यूवर्स, अब हम इसमें जो ख़ास चीज़ ऐड करेंगे कहवे में वो है बादाम और पिस्ता। इन दोनों चीज़ों को मोटा मोटा कूट लेंगे और फिर इसको सर्व करेंगे। चलिए व्यूवर्स, मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने बादाम और पिस्ता मोटा मोटा कूट लिया था, वो ऐड करेंगे। ठीक है व्यूवर्स, हमने इसमें बादाम और पिस्ता ऐड कर दिया हुआ है, ये आप देख सकते हैं। ठीक है व्यूवर्स, अब हमने इसमें ऐड करना है कश्मीरी कहवा, बहुत ही लाजवाब और जायका बस पूछिए मत। एक बार बनाएं और फिर मुझे बताएं आपका कहवा कैसा बना। और एक बात बताती चलूँ कि इस कहवे की अफादियत ये है कि अगर आप अपना मोटापा कम करना चाहते हैं तो इस कहवे को लाजमी बनाएं। ये आपके शरियानों में, गदूदों में जो चिकनाई जमी होती है उस चिकनाई को जड़ से ख़त्म कर देगा। इस कहवे को लाजमी इस्तेमाल करें। कोलेस्ट्रॉल आपका नॉर्मल रहेगा, शुगर आपकी ठीक रहेगी, हाई बीपी आपका कंट्रोल में रहेगा। इस कहवे के बहुत ही फ़ायदे हैं। सर्दी, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी में ये लाजवाब हैं। आजकल बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ रही है
और साथ साथ धुंध भी है। और इस सर्दी और धुंध और बारिश के मौसम में इस लाजवाब कहवे का फ़ायदा उठाएं और इंजॉय करें।